आपको भी इसमें चेक करके दिखाता हूँ कि किस तरह काम करता है। मेरे पास केबल है, ये जो वायरिंग के लिए यूज़ होती है, बड़ी हार्ड केबल होती है रेड कलर की। इसको देखते हैं कि किस तरह इस पे काम करता है। पहले इसके ये देखें, कटिंग के लिए इसको मैंने यहाँ पे रखा है, तो ये देखें बड़ी आसानी से इसने इसको कट कर दिया और बड़ा सफाई से। बहुत शार्प कटिंग एज है इसका। और ये देखें दोस्तों, बड़ी आराम से इसकी इंसुलेशन उतर गई है। और सिर्फ ये यहाँ से एंड टाइप पे इंसुलेशन नहीं उतारेगा, बल्कि आप इसको दरमियान से कहीं भी किसी भी जगह से इंसुलेशन उतारने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये एडजस्टमेंट के लिए एक स्टॉपर टाइप बना हुआ है, अगर आपने एक लिमिट के अंदर उसको उतारना हो।